हाथ में क्या हुआ है? क्या हुआ है? हैंड में क्या हुआ है? खांसी आ रही हैंड में खांसी आ रहा है। मुझे अपना तबीयत ठीक कराना है। तबीयत खराब हो गया है। क्यों तबीयत खराब हो गया है? ए क्या हो गया है? लिखो चलो। मैं सो रहा हूँ। क्यों सो रहे हो? लिखो। पढ़ना है कि नहीं? नहीं पढ़ना। क्यों नहीं पढ़ना है? इसलिए हाँ? नहीं पढ़ना। अच्छा बच्चा बन रहे हो। नहीं पढ़ के नहीं पढ़ना है। हाथ से लिखना है, पढ़ना नहीं।